ये देखिए भाई, किस तरह से ये मकड़ी अपने शिकार को अपने जाल में बुन रही है। ये जानवर अभी तक तो जिंदा है क्योंकि अपने आप को तड़प रहा है, उस जाल से छुड़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये ज़्यादा देर तक नहीं चलेगा क्योंकि वो पूर्णतः जाल के कैद में चला गया है और ऊपर से जाल का फंदा बढ़ता जा रहा है। इसी को कहते हैं वर्क इन प्रोग्रेस। इस तरह के रोमांटिक वीडियो को बनाने में बहुत समय लगा है, बहुत मेहनत करनी पड़ी है। दोनों हाथों के एक हाथ से पकड़ के वीडियो रिकॉर्डिंग करना पड़ रहा है। ये डिस्कवरी चैनल का डिस्क्रिप्शन है। जल्दी आप इस शो को डिस्कवरी चैनल पे आप देखेंगे और कहेंगे कि हमने तो उसको पहले ही देखा था। ये देखिए भाइयों, किस तरह से मकड़ी अपने शिकार को अब अपने जाल से और अपने शरीर से मौत के घाट उतार रही है। मकड़ी अपने शिकार को एक बार में ही कट कर जाती है। देखिए किस तरह से उसने पहले अपने शिकार को जाल में बुना, जाल में बुनने के बाद उसको पूरी तरह से उसमें कैद कर दिया, जिससे वो उसे पूर्णतः निकल नहीं पाया। और अब उसी शिकार को वो जाल के अंदर से खींच के किसी तरह से अपने मुंह के अंदर ले जा रही है। इतने बड़े शिकार को लाइव देखिए भैया। शिकार लगभग मर चुका है क्योंकि अब उसकी तड़पने की जो दशा है वो एकदम लास्ट कैटेगरी की है। वो किसी भी समय मर सकता है। ये देखिए किस तरह से मकड़ी जाल के अंदर अपने हाथों को डाल के खंजर की तरफ के शरीर में देखिए मैं किस तरह से आपको दिखाता हूँ और साफ करके।
इसी को कहते हैं मेहनत, परिश्रम और बलिदान से आप किसी भी कार्य को पूरा कर सकते हैं। इस मकड़ी ने अपने मेहनत, बलिदान और अपने सारी चीज़ों से सारे जानवर को अपने जाल से मार डाला और अपने आप को विजेता घोषित कर दिया। देखिए किस तरह से उसने अपने शिकार को मार दिया है पूर्णतया। अब भी उसमें थोड़ी सी जान बची है। अब वो अपने दोनों हाथों से ही शिकार कर रहा है, अभी तक मुंह से शिकार कर रहा था।